वेलकम टू ऑटो मास्टर। आज मैं आपको 2010 मॉडल टोयोटा इसमें जो फॉल्ट आ रहा है एक्सीलेटर का, जब गाड़ी चलाते हैं हम स्लो में गाड़ी चलाते हैं ना, गाड़ी झटके लगाता है, उसका फॉल्ट आज को आपको बताएंगे किस चीज़ का फॉल्ट आता है। ये देखो आरपीएम इस वक्त 900 पे है। हम फुल एक्सीलेटर देंगे, ये देखो एक्सीलेटर पे आरपीएम ऊपर नहीं जा रहे। इसका मतलब है ये जो एक्सीलेटर पेडल है, इलेक्ट्रिक पेडल, ये जो सामने है ये सही नहीं है, इसमें फॉल्ट आ रहा है। ये देखो हम एक्सीलेटर देते हैं, एक्सीलेटर आरपीएम ऊपर नहीं जा रहे। चेक लाइट भी दिखा रहा है, चेक लाइट का मतलब है गाड़ी में कोई फॉल्ट है। इसमें फॉल्ट है एक्सीलेटर पेडल का। अभी ये एक्सीलेटर पेडल हम खोलेंगे, खोल के ना इसमें बुश मिलते हैं मार्केट में, वो बुश डाल के गाड़ी को सेट करेंगे। ये टोयोटा 2010 मॉडल है, ये आप देख सकते हैं। पेडल को